We are gathered here for group discussion. So today's topic is unemployment in India. Unemployment is increased day by day because of increase in population. Yes, today the population is increasing day by day, due to which the unemployment also increasing because the government does not have the enough employment for the youths. I agree with my friend. Unemployment is direct inversely proportional to the rate of our country economy. So if the economy will fall down and unemployment will increase. Unemployment is the major problem in front of society of our nation. There are many reasons of unemployment, like the increased population day by day and the limited source of government jobs. The employment is increased day by day. The main cause of increasing our population day by day, and there are low sources for jobs. We are alone now that this is the era of science and technology, and machine are replaced the human workers, and in India the unemployment are increasing in day by day. I totally agree with my friend. In the era of technology, the human labor reduced by the technology machines, so unemployment increase day by day. Exactly, you are right, my friend. Automation machines are the main cause of unemployment in India and the world. I agree with you, my friend. Due to COVID-19, many people lost their jobs and migrate their places so that their jobs will be decreased. Yeah, you are right, my friend. The increase in unemployment is also a reason of that many people can't afford education, or we can say the lower people can't afford education and they don't get education. Due to poverty, the increase in our unemployment is also increases because they can't afford it. Best quality education due to their poverty, because they don't have so much expensive to. Absolutely right, my friend. Unemployment also increases because our education system is fully dependent on working and clearing the just exam. They don't focus on skill development of a youth. So even an IITian or an engineer is still an unemployment and cannot able to get a good job. You are right, my friend. Education is also a big problem for our India, that increase the unemployment in rural areas. There are people are not educated, and they only depend on agriculture. They don't have any source of jobs opportunities. Our government started many schemes to develop our youth. They are also started setups in India that's increasing the industries in our country. That's provide a lot of job for our youth. In 1979, our government launched a scheme is called IDRPA. It's about the job in rural area, and the many families in rural area get the job. I totally agree with my friend. In these days, the student by inspire online scheme, they continue their study in science subject and they perfect themselves in a particular subject. So they avoid. अभी जैसे हम देख पा रहे हैं कि परम डिफेंस एकेडमी कैंपस में ये जो लाइव नज़ारा देखने को मिल रहा है अपने को, ये फाइनल फेज सेकंड के लिए बच्चे तैयार हो चुके हैं और 21 अगस्त से अपनी पूर्णतया तैयारी के साथ में ये फाइनल अपना टेस्ट देने के लिए बिल्कुल अपनी तैयारी पे फाइनल मुकाम पे हैं। और इनकी जो अहम भूमिका रही है वो संपूर्ण परम डिफेंस एकेडमी टीम, अभी जैसे हम देख पा रहे हैं हर एक ग्रुप के ऊपर पूरी नज़र रखी जा रही है और हर एक ग्रुप को हर पॉइंट से अवगत करवाया जा रहा है। जिस तरह से अभी गजानन जी कुमाऊं सर लगे हुए हैं, जिसमें सेकंड अलग अलग जगह पे ग्रुपों को बिठा रखा और उनको फाइनल जो 21 अगस्त की जो तैयारी करने के लिए जो बच्चे अभी लगे हैं, इनके लिए सबसे जो अहम पॉइंट है वो फिजिकल को लेके भी है और मेडिकल को भी लेके है। अभी हम देख रहे हैं जैसे कुछ बच्चे बाहर तैयारी कर रहे थे और वो भी जुड़े थे, उनको भी हमने बहुत ही अच्छी सोशल मीडिया के माध्यम से
बेसिकली जो चीज़ें थी वो अवगत कराई, दूसरा उनको फिजिकल संबंधी जितने भी इवेंट थे उन सब के बारे में अवगत करवाया गया, उनको हर एक जो ट्रिक सिस्टम होता है मैथ का उसके अकॉर्डिंग हर चीज़ का, फिजिकल हो चाहे जीडी हो एसआरटी हो, मतलब सभी के लिए ये चीज़ें किया गया है। तो मैं इस आज लाइव जो वीडियो चल रहा है इसके ऊपर मैं अभी जैसे मेरे साथ जुड़ रहे हैं भास्कर सर हैं मैथ के, जो अपने परम डिफेंस अकेडमी टीम के जो टेंथ मैथ है उसके बहुत ही जो शानदार फैकल्टी हैं वो अभी जैसे कैंपस में पहुंचे हैं और इन्होंने ये जो लाइव जो वीडियो चल रहा है इसके साथ में ये भी जुड़ चुके हैं। भी मैं भास्कर जी सर से जैसे चर्चा करूंगा कि इनको काफ़ी लंबे टाइम से जैसे कैंपस में ये आते हैं, मूवमेंट देखते हैं बच्चों का, तो इस पर भी मैं इनसे ही चर्चा करना चाहूँगा कि ये अभी जो जी डी फेज सेकेंड चल रहा है इसकी तैयारी को लेकर जो 10-15 दिन से जो मूवमेंट देख रहे हैं ये, इस मूवमेंट के ऊपर इनकी क्या राय रहेगी, क्या जो लाइव वीडियो जो देख रहे हैं विद्यार्थी उनके ऊपर क्या चर्चाएं रहेंगी, मैं इसके लिए मैं भास्कर जी सर से मैं चर्चा करना चाहूंगा। सबसे पहले परम डिफेंस अकादमी की ओर से आप सभी को ढेर सारी हार्दिक शुभकामनाएं इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। जैसा कि मैं पिछले काफी दिनों से देख रहा हूं कि यहां पर जो फेज टू की जो तैयारियां चल रही है वो बड़े धूमधाम से चल रही है, सभी बच्चे अच्छा प्रोग्रेस कर रहे हैं यहाँ पर और सारे के सारे ग्रुप डिस्कशन के तौर पर गजानन जी सर उनको अच्छे प्रिपेयर कर रहे हैं और सारे बच्चे फेज टू के लिए बहुत अच्छे प्रिपेयर हो रहे हैं। आई होप, मैं ऐसी आशा ही करता हूँ कि फेज टू की जितने भी प्रिपरेशन बंदे अपने परम डिफेंस एकेडमी की ओर से पार्टिसिपेट होंगे वो सारे के सारे फेज टू को क्वालिफाई करेंगे क्लियरली। थैंक यू। ओके भास्कर जी सर, मैं जैसे भी इसी लाइव वीडियो से अंतिम मेरे जो परम डिफेंस एकेडमी संपूर्ण टीम, टीचर टीम, मैनेजमेंट सिस्टम, फिजिकल ट्रेनर सभी की ओर से, पूरी परम टीम, पूरे परम परिवार की ओर से मैं फेज सेकंड में जो फाइनल अपना जो मूवमेंट दिखाना है बच्चों को और जो फाइनल एग्जाम के लिए जो बच्चे फेज सेकंड के लिए मूवमेंट कर रहे हैं 21 अगस्त को उनका पहला फेज सेकंड टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा, उन सभी विद्यार्थी जहाँ भी जिस भी क्षेत्र में है चाहे पूरे इंडिया के किसी भी कोने में है उन सबको मैं हार्दिक शुभकामनाएं एवं अग्रिम जो परम परिवार की ओर से जो है शुभकामनाएं वो देना चाहूंगा। नमस्कार, धन्यवाद, गुड मॉर्निंग।